Beauty experts. नमस्ते दोस्तों, आज हम जानेंगे कि इस स्लेट पेंसिल को या चौक कह लीजिए, बत्ती भी कहते हैं इसको खाना छोड़ना कैसे है। अगर इसकी आदत आपको लग जाती है तो इसको छोड़ना मुश्किल होता है। दोस्तों, हमने अपने चैनल में लास्ट एक वीडियो डाली थी जिसमें स्लेट पेंसिल खाने के ये साइड इफेक्ट्स बताए थे। तो अगर आपको साइड इफेक्ट्स जानने हैं तो आप इस वीडियो को देखिए। साइड इफेक्ट्स जानकर ही आप ये जान जाएंगे कि आपको ये स्लेट पेंसिल नहीं खानी चाहिए। लेकिन स्टिल क्या होता है कि कभी कभी ना ऐसी चीजों को छोड़ना मुश्किल होता है, क्योंकि ये जो एक तरह की बीमारी है इसको पाइका कहते हैं। और पाइका की बीमारी के अंदर हम वो चीजें खाते हैं जो हमें नहीं खानी चाहिए और जिनको खाया नहीं जाता एक्चुअल में, जैसे कि कच्चे चावल खाना, स्लेट पेंसिल खाना, चौक खाना। तो ऐसी चीजें खाने से हमारे शरीर का नुकसान होता है। इसको पाइका कहते हैं। इसकी क्रेविंग जो है आपको नहीं छोड़नी मुश्किल हो जाती है। तो चलिए आज मैं आपको 3 तरीके बताता हूं जो आपकी हेल्प करेंगे अगर आप इस बत्ती को खाना छोड़ना चाहते हैं, स्लेट पेंसिल को छोड़ना चाहते हैं। दोस्तों देखिए, आपको पहले ये चीज पता होगी कि ये एक बहुत ही अनहाइजेनिक है। अनहाइजेनिक का मतलब पता नहीं किस तरह से ये बनाई जाती है और इसके अंदर ऐसे बहुत से घटिया और आपके शरीर को नुकसान पहुंचाने वाले तत्व हो सकते हैं, जैसे कि आपके शरीर के अंदर कीड़े पैदा हो जाएंगे, क्योंकि इसके अंदर हो सकता है एग्स हों वॉर्म्स के, क्योंकि ये गंदे पानी से बनाई जाती है। इसके लिए कौन सा कोई फिल्टर्ड पानी यूज करेगा। तो उस कारण से आपके शरीर के अंदर अगर वॉर्म्स बन गए तो फिर आपको दिक्कत आएगी, फिर किडनी स्टोन्स हो जाएंगे, ब्ला ब्ला ब्ला, बहुत सी प्रॉब्लम्स ऐसी आएंगी। तो चलिए, सबसे पहला सोल्यूशन जो है दोस्तों वो मतलब सिंपल सोल्यूशन है कि आप इसकी क्वांटिटी को कम कीजिए। अगर आप दिन के अंदर 4 खाते हैं तो 3 खाइए। आपको ये 3 खानी है। अगर आप 3 खाते हैं तो फिर आप 2 खाइए। इनको छोड़ दीजिए, आप 2 ही खाइए। तो क्या होगा, इससे धीरे धीरे आपको आदत थोड़ी थोड़ी आपकी आदत कम हो जाएगी। मैं ये नहीं कहूंगा कि आप इसको इस तरह से छोड़ पाएंगे, अगर जो तरीका मैं बता रहा हूं तो ये सबसे ये 3 स्टेप है। ये ऐसा नहीं है कि आपको इसी चीज से आप छोड़ पाओगे। ये एक 3 स्टेप टेक्निक है जिसको आपको यूज करना है। पहली टेक्निक थी कि आप इसको कम कर दीजिए, 2 खाइए। 3 खाते हैं तो 2 खाइए, 2 खाते हैं तो 1 खाइए। पहले तो ये चीज आप करिए। अब दूसरी चीज आपको क्या करनी है, जब भी आप इसको खाते हैं एकदम से इसको खाइए, क्योंकि आपको क्या होता है कि मन करेगा इसको खाने का, बट इसको अंदर नहीं निकालना। मुंह में रखिए, थोड़ी चबाइए। चबाने के बाद एकदम से इसको फेंक दीजिए। फेंकने के बाद जल्दी से ब्रश कर लीजिए, अच्छे से टूथपेस्ट के साथ ब्रश करना है। ये दूसरी टेक्निक है। पहली टेक्निक को आप 1 हफ्ते से 2 हफ्ते तक कर सकते हैं, डिपेंड कि आप कितना छोड़ पा रहे हैं इसको। कम करते रहिए। उसके बाद जब कम करते हैं तो कम करने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ी सी खानी है, थोड़ी चबानी है। ऐसा नहीं कि अंदर लेकर जाना है उसको, बस थोड़ी सी खा ली, उसको फेंक दीजिए, अब ब्रश कर लीजिए। इससे क्या होगा कि जो आपका माइंड है वो आपको कहता है कि हाँ ये खाओ खाओ खाओ, तो आप खा भी ली पर आपने अंदर नहीं लेकर गए इसको, तो आपके जो शरीर के अंदर किडनी स्टोन्स, ये वो ऐसी ऐसी चीजें हैं वो नहीं बनेंगी। तो ये सेकंड स्टेप था कि खाइए, एकदम से चबाइए और फेंक दीजिए। च्युइंगम की तरह खाइए, बस थोड़ा सा खाया और फिर ब्रश कर लिया। ये थी दूसरी टेक्निक जो आपको करनी है। अब तीसरी चीज क्या आपको करनी है, जब आप इस चीज को कर लें तो आपका क्या होता है कि जब आप ना ऐसे स्लेट पेंसिल्स वगैरह खाते हैं तो इससे आपके शरीर के अंदर कमी पैदा हो जाती है। कमी किसी भी चीज की हो सकती है, कैल्शियम की हो सकती है, हीमोग्लोबिन की हो सकती है, जिसको एनीमिया कहते हैं, एनीमिया हो सकता है। तो आप डॉक्टर की सलाह लीजिए उसके बाद कि आपके शरीर में कमी क्या है। अगर तो आपको एनीमिया की कमी है तो उसके अकॉर्डिंगली वो आपको सोल्यूशन बताएंगे। अगर कैल्शियम की कमी है तो कैल्शियम की गोलियां, कैल्शियम सैंडोज, ऐसी चीजें आप ले सकते हैं। क्योंकि ये अगर आपके शरीर के अंदर जिस चीज की कमी है, ये उसकी वजह से भी कभी कभी मन करता है कि हाँ हम इसको खाएं। तो अगर आपके शरीर के अंदर की कमियां दूर हो जाएंगी तो ऑब्वियसली आपका इसे खाने का मन जो है वो कम करेगा या नहीं करेगा। तो ये 3 चीजें जो आप कर सकते हैं। और चौथी चीज जो आप कर सकते हैं वो है अपने माइंड को समझाना, और ये सबसे मुश्किल होता है, क्योंकि जो बंदा ये खाता है ये एक तरह से अगर कह लो कि आप ड्रग्स लेते हैं, ये एक ड्रग्स की तरह ही है। ड्रग्स नशा होता है और उसमें पर ये भी एक तरह से आदत ही बन जाती है। अगर आपने ड्रिंक करना शुरू कर दिया, हम उसे नहीं छोड़ पाते, वैसे ही बत्तियां खानी शुरू कर दी, स्लेट पेंसिल खानी शुरू कर दी, इसे नहीं छोड़ पाते। तो माइंडसेट को भी समझाना जरूरी है। माइंडसेट को समझाइए, कम खानी शुरू कीजिए, उसके बाद थोड़ी सी च्युइंगम की तरह थोड़ी चबाइए और उसके बाद उसको छोड़ दीजिए, उसके बाद मत खाइए। और चौथी चीज है, जिस चीज की प्रॉब्लम है, जिस चीज की कमी हो रही है आपके शरीर के अंदर, उसके अकॉर्डिंगली ट्रीटमेंट लीजिए। अगर कैल्शियम है तो कैल्शियम की गोलियां लीजिए, अगर एनीमिया है तो उसके अकॉर्डिंगली जो भी शरीर के अंदर प्रॉब्लम हो रही है। आई होप कि आपको हेल्प मिली होगी, इससे थोड़ा पता लगा होगा कि आपको खानी छोड़नी है। और यकीन मानिए ये आपको छोड़नी ही पड़ेगी, नहीं तो आपके शरीर के अंदर
बहुत सी ऐसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं जो कि फिर बाद में आपको लगेगा कि शायद यार ये, क्योंकि चीज तो ये बड़ी सस्ती है यार, दो तीन रुपए में मिल जाएगी आपको ये मार्केट में, लेकिन वो 2-3 रुपए की चीज फिर कल को आपको जितना नुकसान देगी ना, उसकी भरपाई आप पैसे से नहीं कर पाओगे। तो इसलिए इसको जल्दी से छोड़ दीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियोस के साथ और अच्छी अच्छी वीडियोस के साथ फिर मिलेंगे, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब करेंगे तभी आपको नोटिफिकेशन आएगी। यहाँ पर यहाँ सर्कल है, यहाँ पे क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये दोनों वीडियोस जो आपको दिख रही हैं यहाँ पर, इनको भी जरूर देखिए, क्योंकि ये भी आपके लिए हैं और मे बी आपके फैमिली में, फ्रेंड्स, किसी को भी इनकी जरूरत हो सकती है। तो जितनी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी उतना ही अच्छा है। तो चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से कर लीजिए। एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। थैंक यू सो मच।